अभी मैं पीसी लेने जा रहा हूँ। मेरा पता है थोड़ा लो दिख रहा हूँ। एक्साइटमेंट तो है पर थोड़ा सा डर भी है क्योंकि 3 दिन पहले डाला था। देखते हो डिलीवरी लेने के बाद कुछ प्रॉब्लम ना हो बस। तो हमारा पीसी आ चुका है। लाते हुए थोड़ी प्रॉब्लम्स हुई है पर मैं वो वीडियो में बताऊंगा नहीं। आपको डायरेक्ट स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ पीसी के। तो फर्स्ट टाइम मैंने इतना इन्वेस्ट किया है, सीखने के लिए ज़रूर काम आएगा। तो जैसे कि ये मदरबोर्ड जेब्रोनिक्स का है, इसके साथ पावर सप्लाई फ्री मिली है और एलईडी है, उसमें ग्राफिक कार्ड डाला है G10, वो भी जेब्रोनिक्स का है। SSD है 256 की और बस एक वाईफाई एडेप्टर लिया है। पूरा सेटअप है ये, देखिए पूरा सेटअप है। अब इधर से शायद मैं इधर से ही वीडियो डालना शुरू करूँगा। होप यू ऑल लाइक इट। मेरा एक मैसेज रहेगा उन सभी यूट्यूबर्स या जो भी कोई मेरा वीडियो देख रहा है, जो भी कंटेंट क्रिएट करता है, आप करो कुछ भी पर दूसरों के लिए मत करो, खुद के लिए करो और होप मत रखो कुछ। क्योंकि जब हम होप रखते हैं किसी चीज़ की और वो पूरा नहीं होता तो बुरा लगता है। मुझे किसी चीज़ की होप नहीं है अभी। मैं जो कर रहा हूँ खुद के लिए कर रहा हूँ। 2 लोग देखेंगे, अप्रिशिएट करेंगे, आई एम हैप्पी फॉर दैट। नहीं करेंगे नो, कुछ फर्क नहीं पड़ता। पर हाँ, ये कुछ पॉजिटिविटी फैलाएगी, कुछ अच्छा ही दिखाएगी लोगों को। और भले वेस्ट नहीं, ये जो सोशल मीडिया का जो कचरा है वो नहीं फैलाएगी, कुछ अच्छा ही देगी लोगों को। तो ये बस मेरे पीसी का छोटा सा वीडियो है। मैं मेरे स्पेसिफिकेशन शायद यहाँ फिर या फिर कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दूँगा, तो वो देख लेना। और इसी रिगार्डिंग कुछ भी क्वेश्चन रहेंगे तो वो भी कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। एंड जय हिंद, जय भारत। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।